ओए तभी पुलिस वाला भी उस लड़की का पीछा करने लग जाता है और उस लड़की का पीछा करते हुए पुलिस वाला उसके घर पर आ जाता है। तभी दूसरी लड़की उस पुलिस वाले को एक कमरे के अंदर बंद कर देती है। तब पुलिस वाला कहता है, मैडम जल्दी से दरवाजा खोल दीजिए, नहीं तो आपके साथ अच्छा नहीं होगा। तभी लड़की कहती, सर हमें माफ कर दीजिए, हमारा तरीका गलत हो सकता है, लेकिन हम बहुत बड़ी प्रॉब्लम में हैं, हमें आपकी हेल्प चाहिए। आप थोड़ी देर तक इस कमरे के अंदर ही रहिए, आपको सब पता चल जाएगा। तभी थोड़ी देर बाद उस लड़की का शराबी पति घर पर आ जाता है, उस लड़की से बदतमीजी करने लगता है। तभी वो लड़की पुलिस वाले के पास आकर कहती है, सर यही वजह से जिसके लिए हमने आपको यहाँ पर बंद किया, ये रोज शराब पीकर मुझे मारता पिटता भी है। दोस्तों अब आगे जो इस पुलिस वाले ने किया उसे देख तो आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले भोले बाबा का नाम लेकर इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में 5 बार हर हर महादेव जरूर से लिख देना। उसके बाद वो पुलिस वाला उस लड़की के शराबी पति को अपने साथ ले जाता है।